ପୃଷ୍ଠାଟି ପଢ଼ିବା ଆଉ ବୁଝିବା। ବୁଝିବାରେ କିଛି ଅସୁବିଧା ହବନି, କାହିଁକି ଏଇଟା ଗୋଟେ କାହାଣୀ ଧର୍ମୀ ଗୋଟେ ଦେଖା ଅଟେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ସାଧୁଙ୍କର ବୁଦ୍ଧି, ସାଧୁଙ୍କର କଣ ବୁଦ୍ଧି ରହିଥିଲା ସେ ବିଷୟରେ ଲେଖକ ଆମକୁ କଣ କରିଛନ୍ତି ବର୍ଣ୍ଣନା କରିକି କହିଛନ୍ତି। ଗୋଟିଏ ଗାଁ ଥିଲା, ସେ ଗାଁରେ ଥରେ କଣ କରିଥିଲା ସାଧୁ ଜଣକ ସେ ଗାଁକୁ ବୁଲିବାକୁ ଆସିଥିଲେ। ଗାଁଟିର ପରିସ୍ଥିତି ଦେଖି ସେ ବିସ୍ମିତ ହେଇଗଲେ ବା ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହେଇଗଲେ ଯେ ସେ ଗାଁର କାହାରି ସହିତ କାହାରି ବଡ ନଥିଲା, କହିଲେ କାହାରି ସହିତ କେହି ମିଳାମିଶା କରୁନଥିଲେ କି କାହାରି ସାଙ୍ଗରେ କେହି ସାଙ୍ଗ ହେଉନଥିଲେ। ଏହାର କାରଣ କଣ ବୋଲି ଜାଣିବାକୁ ଚାହିଁବାରୁ ଗାଁ ମନ୍ଦିରର ପୂଜକ ଯିଏ ପୂଜା କରୁଥିଲେ ଗାଁ ମନ୍ଦିର ପୂଜକ ଅସଳ କଥାଟି କହିଦେଲେ ଯେ କିଛି ବର୍ଷ ପୂର୍ବରୁ କଣ ହେଇଥିଲା ଏଇ ପାଖରେ ଗୋଟିଏ ମାମୁଲି ଘଟଣା ଘଟିଥିଲା, ଯାହାଫଳରେ ଏଇ ଲୋକମାନଙ୍କ ଭିତରେ ମନୋମାଳିନ୍ୟ ବା ଭୁଲ ବୁଝାମଣା ସୃଷ୍ଟି ହେଇଛି ବୋଲିକି ପୂଜକ ଜଣକ କହିଲେ। ଗୋଟିଏ ଭୋଜିରେ କାହା ପତ୍ର ଆଗ ଲାଗିବ ବୋଲି ଯେଉଁ ଯୁକ୍ତିତର୍କ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଥିଲା ତାହା କ୍ରମେ ଗୋଷ୍ଠୀ ବିବାଦରେ ପରିଣତ ହେଇଗଲା। ଯେତେବେଳେ ଭୋଜି ହେଇଥିଲା ସେଇ ସମୟରେ ସମସ୍ତେ ଖଳି ଧରିକରି ବସି ବସନ୍ତି, ସେମିତି ପ୍ରଥମରେ କାହାକୁ କାହାର ପାଖରେ ପତ୍ର ପଡିବ ବୋଲିକି ଜଣାପଡିଥିଲା କି କାହାର ପାଖରେ ପତ୍ର ଦିଆଯିବ ବୋଲିକି କହା ହେଇଥିଲା, ସେତିକି ସମୟରେ ସେମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଏଇ ଗୋଷ୍ଠୀ ବିବାଦଟା ସୃଷ୍ଟି ହେଇଛି ବୋଲିକି କହିଥିଲେ। କ୍ରମେ କଣ ହେଇଛି ଦୁଇ ଗୋଷ୍ଠୀ କଣ ହେଲା ବିଭକ୍ତ ହେଇଗଲା, ଭାଗ ଭାଗ ହେଇଗଲେ, ଗାଁର ଏକତା ନଷ୍ଟ ହେଇଗଲା। ଆଉ କଣ କଲେ ପୂଜକ ଜଣକ କହିଲେ ଗାଁର ଅବସ୍ଥା ଏମିତି ଯେ ଶତ ଚେଷ୍ଟା କଲେ ମଧ୍ୟ ଏମାନଙ୍କୁ କାହାରିକୁ ବୁଝେଇ ହବ ନାହିଁ, ଆଉ ଆମ ଗାଁରେ ଏକଥା ଫେରି ପାରିବ ନାହିଁ ବୋଲିକି ସେ ସାଧୁଙ୍କୁ କହିଲେ। ଏକଥା ଶୁଣି ସାଧୁ ମହାତ୍ମା କିଛି କହିଲେ ନାହିଁ, ଚୁପ୍ ହେଇକି ରହିଲେ। ଆଉ ସେଇ ଗାଁର ଶ୍ମଶାନ ପାଖରେ ଥିବା ଗୋଟିଏ ସାହାଡ଼ା ଗଛ, ଜାଣିଛ ଶ୍ମଶାନ ପ୍ରେତଭୂମି ବା ମଶାଣି, ସେଇ ମଶାଣି ପାଖରେ ଗୋଟିଏ କଣ ଥିଲା ସାହାଡ଼ା ଗଛ ଥିଲା, ଅତି ପୁରୁଣା ଗଛ। ସେଇ ଗଛରେ ଗ୍ରାମ ଅଧିଷ୍ଠାତ୍ରୀ ଦେବୀ ରହୁଥିଲେ ବୋଲି ଗାଁ ଲୋକଙ୍କର ଧାରଣା ଥିଲା। ସେଇ ଗଛକୁ ସମସ୍ତେ ମାନୁଥିଲେ। ସାଧୁ ମହାତ୍ମା ଏକଥା ଜାଣିବା ପରେ ଗ୍ରାମ ମନ୍ଦିର ପୂଜକ ସହିତ ମିଶି ଏକ ଯୋଜନା କଲେ ଯେ କେମିତି ଏଇ ଗାଁରେ ଶାନ୍ତିଟା ଫେରି ଆସିବ, ସମସ୍ତେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିବେ, ସମସ୍ତଙ୍କ ଭିତରେ କେମିତି ଏକତା ମନୋଭାବଟା ଆସିବ, ସେଥିପାଇଁ ସାଧୁ ଜଣକ ଏବଂ ମନ୍ଦିର ପୂଜକ କେମିତି ମିଶେଇବୁ ଏମାନଙ୍କୁ ବୋଲିକି ଚେଷ୍ଟା କରି ସେଇ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟରେ କଣ କରିଥିଲେ ଯୋଜନା କରିଥିଲେ। ଦିନେ ସନ୍ଧ୍ୟା ସମୟରେ କଣ କରିଛନ୍ତି ପୂଜକ ଗାଁରେ ଏକ ଗୁଜବ ପ୍ରଚାର କରିଦେଲେ ଯେ ଗାଁର ସାହାଡ଼ା ଗଛ ପ୍ରତି ବିପଦ ଅଛି, ଗାଁକୁ ଆସିଥିବା ସାଧୁ ଜଣକ କିଛି ଭଲ ଲୋକ ନୁହନ୍ତି ଏବଂ ସେହି ସାହାଡ଼ା ଗଛକୁ ନଷ୍ଟ କରିଦେବାକୁ ଚକ୍ରାନ୍ତ କରିଛନ୍ତି ବୋଲିକି ଭାବିଲେ ବା କହିଲେ ଲୋକମାନଙ୍କୁ। ହେଲେ ସେଇ ପୂଜକ ଜଣଙ୍କର କଥାକୁ କେହି ହେଲେ କଣ କରିନଥିଲେ, ଖାତିର କରିନଥିଲେ, ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେଇ ନଥିଲେ। ଯେଉଁ ଅଳ୍ପ କିଛି ଲୋକ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେଲେ ସେମାନଙ୍କୁ ପୂଜକ କହିଲେ, ଆଉ ଗ୍ରାମ ବିଦ୍ୟାପତିଙ୍କୁ ହରଣଚାଲ କରିବା ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟରେ ବୋଧ ହୁଏ ଏହି ଭଣ୍ଡ ସାଧୁ ଏଠାକୁ ଆସିଛନ୍ତି। ହରଣଚାଲ କହିଲେ କଣ ବିଲେ ଚୋରି କରିଦେବା, କଣ ବିଲେ ହରଣଚାଲ। ସେଦିନ ମହାନ୍ତିଆ ବେଳକୁ ଉରାଡ଼ିର ଠକ୍ ଠକ୍ ଆବାଜରେ ସମସ୍ତଙ୍କର ନିଦ ଭାଙ୍ଗିଗଲା, ସମସ୍ତେ କାନ ଡେରିଲେ, ଶ୍ମଶାନ ଆଡୁ ଶବ୍ଦ ଆସୁଥିଲା। ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ପୂଜକ କହିଥିବା କଥା ଯେ ସତ ସେ ନେଇ ହଉ କାହାରି ଭିତରେ କଣ ହେଲା ନାହିଁ, ସମସ୍ତଙ୍କ ମନରେ ଧ୍ୟାନ ରହିଲା। ପିଲାମାନେ ଏଇ ସାଧୁଙ୍କର ବୃତ୍ତି ଯୋଉଟା ପଢ଼ିଛ ଏତିକି ଆମ ପ୍ରଥମ ପୃଷ୍ଠାଟା ସମାପ୍ତ ହେଇଛି, ପୁଣି ଆମେ କଣ କରିବା ଦ୍ୱିତୀୟ ପୃଷ୍ଠାକୁ ଯିବା। ବୁଝିପାରିଲ ସମସ୍ତେ ନିଜ ନିଜ ଘରକୁ ବାହାରି ଆସି ସାହାଡ଼ା ଗଛ ଆଡ଼କୁ ଦୌଡ଼ିଲେ। ପିଲାମାନେ
सेकंड चैप्टर कौन की सेकंड चेक हम चैप्टर 6 रो सेकंड पृष्ठा देखो समस्ते निजंज घर बाहर आसी सहारा गछ आड़ को दौड़िले समस्ते देखिले जे सहारा गछ मूल किसी छाय मिलती गाँव लोक मान कलर सृष्टि से छाय मूर्ति सब से पढ़ाया जाए अंधार मिशीगले समस्ते सहारा गछ मूल पहुंची देखिले जे गछटीर गंडीरे गुराड़ी छुटा पड़ी गुराड़ी गछरे लगे रही गाँव वाला एथर दल दल हो दोषी को धरवा चारे किंतु कहाँ विफल मनोरथ फेरिले एक सभा सहारा गछ को सुरक्षा देवा योजना प्रस्तुत है वर्ष पर गाँव में एमती गोटे सभा हमार लोके देखी नंदेह बल को समस्त एकाठी हो जाते पूजापुर कान में साधु कथि से कहले एजाए समग्र गाँव प्रति गोटे शत्रु विपद सृष्टि न करे जाए गाँ एकत्र संभावना ना बनिया बेले बाघ और मनीष गोटे कांड गंठी एकाठी आश्रय नगर देखा जाए गाँव पूजक साधु बुद्धि तथा ग्राम किसी उद्यमी युवक जो मैंने गच काटवर नाटक करते श्रमिक को धन्यवाद ताले ए साधु महात्मा आउ पूजक जो संपर्क रही कि सीमार जो कथबार्ता सीमान कौन कर गाँव जो बिवाद सृष्टि है कि दुई गोष्ठी हो जाते अलग अलग होते कहीं का सांग पटु नए किसांगे कथबार्ता को देखिकी साधारण जो मनोभाव प्रकाश करूजकों से आमर फलित जहाँफल गाँव समस्ते कौन करुले सहारा वृक्ष जो देवता बा देवती ग्राम देवती पूजा कर समस्त विश्वास थी ग्राम देवती से पाखे ही रोचे आते सहारा वृक्ष को कौन कर टांगिया चोटे हणा थी शब्द सुखिता से समस्ते एकता कौन कर एकता लोक ये आम ग्राम देवती जो सहारा वृक्ष को हाणुची से कथा से लोक को आम धरवा बोल समस्ते एक कौन करते समस्ते मीटिंग करते जो अलग मनोवृत्ति भेदभाव सृष्टि होता गोष्ठी बात सृष्टि होता से रहा नहीं समस्ते एकता सहारा वृक्ष को सुरक्षा देवाई समस्ते मीटिंग करते लोक ये आम ग्राम देवती सहारा गच को मार से लोक को धरवा बोल समस्ते मिसीगले बस पड़े अनेक वर्ष पर गाँव एमती गोटे सभा देखी नए सन्दार समस्त एकाठी हो जाते पूजा प्रकार साधु कथा खेली से कही जाए समग्र गाँव प्रति गोटे शत्रु विपद हो जाना कि पाने कौन करवा चैप्टर रेकेंड पृष्ठा रब्दार्थ किसी लिखी मैंने आम कौन करवा आज पी साधु बुद्धि प्रथम पृष्ठा पढ़ी एवं सेकेंड पृष्ठा पढ़ू तुमने कौन कर शब्दार्थ को लिखी कौन कहे आस्था आस्था कहे आश्रय बुझल आस्था कहे आश्रय संभावना सुजोग समग्र कहे समस्त प्रस्तुति कहे याफल विपरीत शब्द हूँ सफल विफल फेल मारा कलर कहे शब्द गुरुत्व कहे ध्यान बुझे समस्ते सेकंड पृष्ठार शब्दार्थ आम शब्दार्थ को लेकिन वाक्य गठन कर विपद शब्द रही जानपरिया आम कौन कर पाने बुझा समस्त को कौन कही आमर जो गछ अच्छे से गच को मार्वा लगी गोटे लोक प्लां कर समस्ते कथ को धरी नए जिते बच्च पाखे खर्च शब्द होता कौन करता खर्च शब्द टाइम शुणी पारे यूजक जनकर कथा को सन्देह कले
जंजटर बाहरी आसिकी साहड़ा गछ मूल कौन करते दौड़ी आसते समस्त देखे जे साहड़ा गछ मूल कि छाय मूर्ति रही सृष्टि शुणिले से छाय मूर्ति सब से कौन होता पड़ाई अंधार समस्त साहड़ा गछ मूल पहुंची देखे जे गचित गंदे कौन होती कौन कर छुड़ा अवस्था दोषी को धरवे से प्रयोजन चेष्टा चल कि न पाई विफल मन रखे गोष्ठी बस सृष्टि से एकता नाटे एकता आसीगला जहाँफल समस्त एकता है जी से साहड़ा वृक्ष को मारि लोक को धरना समस्त कौन कले गोटे गोष्ठी देखते गोष्ठी कह बुझीपाल देखी गोष्ठी कहले दल तो से पाखे कौन होता से गोटे सभा मीटिंग जहाँफल साहड़ा गच को सुरक्षा देवाई योजना प्रस्तुत कले समस्ते किए किए रे जगह एमती योजना प्रस्तुत कले जहाँफल अनेक वर्ष पर गाँव एम गोटे शुभारंभ देखा सन्ध्या समस्त एकाठे आजक काल में साधु कथा टी खेलुला पूजक मन मन भावुले साधु कथा प्रकृत कार्यकारी हो भाते से कहले जाए समग्र गाँ प्रति गोटे शत विपद सृष्टि न कर जाए गाँ एक हमारे संभावना आम आम भितर जदि एकता मन भावना नाबले कौन हम आम गाँ को शत्रु निश्चित रूप से आसिक नत्रु आसब ना आम भितर एकता जब थी कहीं के पार ना बोलिए पूजक जनक समस्त को कहते जिते बड़े बन्या बन्या बड़े बाघ मनीष गोटे काठ मंडी एकाठी आसा ने देखा जाए जिते बड़े बन्या आसी जाए से बड़े गाँ गंदा पा पवन भरपूर हो जाए जिते बड़े नदी नाला भरपूर हो गला कौन करती मनीष भी गोटे काठ गंडी में बसी थाए आघ गोटे काठ गंडी में बसी भाई समस्या सृष्टि गाँव पूजक साधु तथा गाँव में किसी उद्यमी युवक जो मैंने गच काट नाटक कर साधु जनक पूजक जनक कौन कले जो लोक मान प्रवर्त शिखे थकथकाश कर मारिवार आवाज कर गाँव एकता मन समस्त पाखे आस लोक करते लोक मैंने दौड़ी आसिक शाल वृक्ष को कण करने जीवन को बचाव आसते से दूरे से लोक मान साधु धन्यवाद जनईंट तेणु ए एकता ही बल आम भितर जब एकता नाथ कि कम को समाधान करम को आम करेणु एकता ही बल बोल के जानवा साधु बुद्धि चैप्टर समाप्त हो जाए समस्ते कौन करवा चैप्टर को आज ही पढ़ा बुझा आउ शब्दार्थ को लिखने वा धन्यवाद।